तो की हाल चाल, सत श्री अकाल गाइस, कैसे हो सब। तो भाई आज का व्लॉग बहुत मजा आने वाला है, क्योंकि आज होगा रिएक्शन टू माय रिजल्ट ऑफ सम टीचर्स एंड माय प्रिंसिपल। तो भाई बहुत मजा आने वाला है आपको, तो रियली एंजॉय करना इस व्लॉग को। और इस व्लॉग में है मेरे साथ शीलादित्य चैटर्जी और मेरा एक बहुत पुराना दोस्त भाई, जो क्लास 10 में कोटा चल गया था, आदर्श चौधरी। सो गाइज, दिस इज़ माई प्रिंसिपल सिस्टर सरिता मैनेजर। शी हेल्प्ड मी अ लॉट थ्रू आउट माई स्कूल लाइफ एंड शी वॉन्ट्स टू से समथिंग अबाउट मी। सिस्टर, वॉट काइंड ऑफ रिजल्ट डिड यू एक्सपेक्ट आउट ऑफ मी एंड वॉट वॉज योर फर्स्ट रिएक्शन? आयुष, वेन यू वेर इन 9 and 10, आई न्यू यू वुड नॉट डू वेल बिकॉज ऑफ सम डिस्ट्रैक्शंस, दैट इज द फैक्ट। बट नाउ इन 11th, 12th, आई रियली फाउंड यू वेरी सीरियस विद योर स्टडीज एंड यू वेर ट्रूली फोकस्ड, and I found a different Ayush in 11th, 12th, and I knew you would get this type of result. I'm truly happy today and I wish you good luck, God's blessings, and may the angels protect you always. And also remember to offer your second salary to the school for the welfare of the school, for the development of the school, and I wish every ex-student of our school things of their own alma mater. Thank you, Ayush. Thank you, sister. Thank you so much. तो गाइज, ये है मेरे टीचर जो कि मेरे को अकाउंट्स, बिजनेस स्टडीज एंड कॉमर्स पढ़ाए हैं क्लास 11th, 12th में। इनका नाम है ललित जैन। तो बहुत अच्छे टीचर है, मेरे को बहुत ज़्यादा गाइड किया एंड मोटिवेट किया थ्रू आउट दीज 2 ईयर्स। तो मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगा सर आपसे, आप बस आंसर करिएगा। फर्स्ट, जब आप मेरे को 11th क्लास में देखे थे, तब आपका क्या एक्सपेक्टेशन था मी एज अ स्टूडेंट? आपका क्या एक्सपेक्टेशन था? By seeing your personality, I always had this feeling that I was also blessed to receive you as a student, and I found something extraordinary in you, and which then translated into results. And if people think that I was not expecting what the kind of results which you have done, I was expecting, but it was beyond my expectations. So I thought that you might be scoring somewhere around 95 or 94, but then 97 was too good, and it was beyond my expectations. थैंक यू सर। और एक और चीज़, यूट्यूब एंड ये सब सब में मेरे को बहुत बोलते थे, हमेशा पूछते रहते थे भाई तुम्हारा कितना सब्सक्राइबर हुआ। तो ये मेरे को बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हैं, वन ऑफ द इनिशियल सब्सक्राइबर्स ये भी है मेरे। तो आप यूट्यूब के बारे में क्या कहेंगे, मतलब मी एज अ स्टूडेंट यूट्यूब? आई वुड लाइक टू से दैट व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट, तो देन मोबाइल वाज नॉट देयर, सैटेलाइट वाज नॉट देयर, इट ओनली केम इन द ईयर 1996 आफ्टर जियो एंड ऑल इंटरनेट। व्हेन आई बिकेम अ ग्रेजुएट, देन ओनली आई कुड गेट टू दिस न्यू टेक्नोलॉजी। यूट्यूब वाज योर जनरेशन and it was never my fault. So I thought that one of my student is doing so well in and making waves into the YouTube world, why not I, being his mentor teacher, I could have also explored. So I found that if a student of mine is doing as if I am doing, so in his success I see myself also succeeding, and I learned. I would honestly say that though it was not a thing of my generation, but then I learned so many things from these children being my student. And you will always remain a prime person who had this YouTube as an edge in your character, and you have already started earning. That's a big achievement which I will carry to the other batches also, and I will continue to inspire them and would like to tell them that if you follow your passion despite being good in studies, despite keeping your studies intact, academics very important, that's very important, because once you are educated, so the best part of education is actually when you are with the people, you are confident. So you are taking the world in confidence, and you prove that yes, you possess something and you know yourself. So with you I could know that you were knowing yourself much in much better manner,
the manner in which we generally receive students, where I have to inspire them, where I have to motivate them to do well in life. So I found you to be a confident person right from the beginning. So thank you so much, sir, and for answering these questions. So chalo, ab main baad mein milta hu. Good luck and thank you so much. And keep exploring. Yes. Congratulations for your results. Thank also. You so much. तो चल दोस्तों, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड थोड़ा सा मतलब इंस्पिरेशनल एंड मोटिवेशनल भी लगा होगा, क्योंकि मैं एज अ स्टूडेंट क्लास 10-11 जब मेरे प्रिंसिपल एंड टीचर्स मेरे को ये मिले थे, तब मैं एवरेज स्टूडेंट था, नॉट एवरेज, अबव एवरेज लिटिल बिट, 80% टाइप, एंड ख़त्म होते होते मेरे को 94-97% आ गया। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा एंड थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिला होगा। तो ऐसे ही आप हार्डवर्क करते रहना भाई, अगर आपका रिजल्ट थोड़ा सा भी कम आया हो। वैसे मैं इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बनाऊंगा, नेक्स्ट वीडियो होगा मेरा इस टॉपिक के ऊपर, हाउ आई बैलेंस्ड माई यूट्यूब विद पढ़ाई। तो मैं बनाऊंगा वो वीडियो, डोंट वरी अबाउट दैट। बहुत लोग रिक्वेस्ट किए हैं ये वीडियो, तो नेक्स्ट वीडियो आएगा ये वाला। तो चलो दोस्तों, अभी मैं ये वीडियो एंड कर देता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को फॉर द नेक्स्ट वीडियो, एंड टिल द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय। ये झूले की आवाज के साथ वो पियानो का ट्यून रिकॉर्ड कर रहा इन द एक्ट।